आज दो ट्रैक्टरों के बीच में मुकाबला होने वाला है। एक तरफ है जॉन डियर, एक तरफ है कौन सा ट्रैक्टर है, महिंद्रा है गाइस, ये हैवी है। कोई भी हो चल ले दो। मेरे ट्रैक्टर को खींच के ले जा रहा था ये, तो आप बता दो इसको बचाते हैं। चल मेरी बारी है, अब मेरी बारी ले, आ जा तू, आ जा। साइलेंसर धुआं सा फट रहे जा